आपण जानते कि पृथ्वी रे एमिति गोटे महासागर अछि जहा एते विशाल जे एथिरे समस्त महादेश को एका साथी रखिदेले मध्य आहुरी जागा बंची जीव। एही महासागर तले रही पृथ्वीर सबुठारु गभीर स्थान जेउठारे माउंट एवरेस्ट को रखिदेले ताहा एही पानी भितरे पूरा बुड़ीजिव। ए समुद्र मध्य अच्छी 20,000 रु अधिक द्वीप, हजार हजार ज्वालामुखी, विशालकाय ऑक्टोपस, किलर व्हेल एवं एमिति किछि जीव जहा पृथ्वीर आउ कोनोसी स्थान रे देखिबाकू मिलंती नाही। ए विशाल समुद्रर नाम हेउछि प्रशांत महासागर। ए समुद्रर सबुठारु आश्चर्यर कथा कोन जानिछंती? ए महासागर अन्य गोटे महासागर सह मिसी थाए किंतु एमानक पानी परस्पर सह सहजरे मिसी न थाए। सुनिबाकू अविश्वसनीय लागुछि ना? तेबे आसंतु जानिबा आम पृथ्वीर सबुठु बड़ और गभीरतम रहस्यमय प्रशांत महासागर विषय 10टी आश्चर्यजनक तथ्य। फास्ट जानिबा प्रशांत महासागरर नाम एमिति किए और काहेकि रखिला। पैसिफिक शब्दटी लैटिन भाषार पैसिफिकस रु आसीछि जहार अर्थ शांत बा शांतिपूर्ण। 1520 मसीहारे पोर्तुगीज नाविक फर्डिनांड मैगेलन प्रथमे एही महासागर दे यात्रा करथिले। आटलांटिक महासागर रे बहुत झड़ और बड़ बड़ तरंग देखिबा परे प्रशांत महासागरर पानी सेते बेले तुलनात्मक भावे शांत थिला, सेथिपाई से एहार नाम रखिथिले पैसिफिक ओशन। किंतु वास्तव रे एही महासागर सब बेले शांत रहे नाही। एठारे विशाल सुनामी, भयंकर घूर्णिझड़ एवं समुद्र रे भूमिकंप मध्य घटे। सेकेंड रे जानिबा पृथ्वीर सबुठु बड़ महासागर केते एरिया भितरे विस्तारित होई रहिछि। प्रशांत महासागर प्राय 165 मिलियन वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल रे विस्तारित। यह पृथ्वीर मोट पृष्ठभागर प्राय 32% एवं पृथ्वीर समुदाय जलभागर प्राय 46% दखल करिछि। यह एते बड़ जे आटलांटिक महासागर ठारू प्राय 2 गुणा बड़ हेबो। एशिया, ऑस्ट्रेलिया, उत्तर अमेरिका एवं दक्षिण अमेरिका को यह संयोग करिछि। नंबर 3 रे जानिबा मैरियाना ट्रेंच विषय रे। प्रशांत महासागर भितरे अछि मैरियाना ट्रेंच जहाँकि पृथ्वीर सबुठु गभीरतम स्थान। आउ एहारी मध्यरे अछि चैलेंजर डीप जहार गभीरता प्राय 11 किलोमीटर। जदि 8,849 किलोमीटर उच्च माउंट एवरेस्ट को एठारे रखि दिया जाए तेबे मध्य एहा उपरे आहुरी 2 किलोमीटर पानी रहिबो। एही गभीरतारे चाप एते अधिक जे साधारण सबमरीन मुहूर्तरे चापी होइजिवो। नंबर 4 रे अनेक समुद्र को यह निज भितरे धारण करिछि। प्रशांत महासागर एते विशाल जे एहारी भितरे अनेक प्रसिद्ध समुद्र रहिछि जेपरि कि बेरिंग सागर, जापान सागर, दक्षिण चीन सागर, फिलिपाइन सागर, कोराल सागर एवं ओखोस्क सागर। एही समस्त समुद्र प्रशांत महासागरर अंश। नंबर 5 रे जानिबा दुर्लभ सामुद्रिक जीव विषय। प्रशांत महासागरर जैव विविधता अत्यंत समृद्ध। एठारे हजार हजार प्रजातिर माछ, प्रबाल, व्हेल, डॉल्फिन और समुद्र जीव वास करती। एठारे किलर व्हेल बा ओर्का, ब्लू व्हेल, विभिन्न प्रजातिर डॉल्फिन, हैमरहेड शार्क एवं अनेक दुर्लभ जीव मिलती। नंबर 6 विशालकाय ऑक्टोपस। प्रशांत महासागर रे वास करुथिबा जियांट पैसिफिक ऑक्टोपस पृथ्वीर सबुठु बड़ ऑक्टोपस मध्यरु गोटे। एहार ओजन 50 किलोग्राम रो अधिक होई पारे एवं एहार हाथ गुड़िक प्रसारित कले 3 रु 5 मीटर किंबा ताठरो अधिक होई पारे। इतिहास को देखिले जଣା पड़े जे एठारे आहुरी बड़ आकार रे ऑक्टोपस मिलुथिला किंतु सेगुड़िकर वैज्ञानिक प्रमाण सीमित रहिछि। एही ऑक्टोपस निज रंग बदलाई शत्रु को धोखा देथाय एवं अत्यंत बुद्धिमान बोली धरा जाय। नंबर 7 रिंग ऑफ फायर। प्रशांत महासागरर चारि पाखरे थिबा अंचल को रिंग ऑफ फायर बोली कुहा जाय। पृथ्वीर प्राय 75% सक्रिय ज्वालामुखी एही अंचल रे अवस्थित। एठारे बारंबार भूमिकंप एवं ज्वालामुखी विस्फोरण घटी थाए। एहार कारण हेउछि पृथ्वीर अनेक टेक्टोनिक प्लेट एठारे परस्पर सहित धक्का होई थांती। नंबर 8 क्राकाटोआ भयंकर विस्फोरण। 1883 मसीहारे इंडोनेशियार क्राकाटोआ ज्वालामुखी विस्फोरण इतिहासर सबुठारु शक्तिशाली घटना मानक मध्यरु गोटिए थिला।
ଏହାର ଶବ୍ଦ ହଜାର ହଜାର କିଲୋମିଟର ଦୂର ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଶୁଭା ଯାଇଥିଲା। ବିଶାଳ ସୁନାମି ସୃଷ୍ଟି ହୋଇ ହଜାର ହଜାର ଲୋକଙ୍କ ଜୀବନ ନେଇଥିଲା। ଏହି ଘଟଣା ପୃଥିବୀର ଜଳବାୟୁ ଉପରେ ମଧ୍ୟ ଗଭୀର ପ୍ରଭାବ ପକାଇଥିଲା। ନମ୍ବର 9, 20,000ରୁ ଅଧିକ ଦ୍ୱୀପ। ପ୍ରଶାନ୍ତ ମହାସାଗରରେ 20,000ରୁ ଅଧିକ ଦ୍ୱୀପ ଅଛି। ଏଥିମଧ୍ୟରେ ହାୱାଇ, ଫିଜି, ସାମୋଆ, ଟୋଙ୍ଗା, ଗାଲାପାଗୋସ୍ ପରି ଅନେକ ପ୍ରସିଦ୍ଧ ଦ୍ୱୀପ ସାମିଲ ରହିଛି। ଏହି ଦ୍ୱୀପମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରୁ କେତେକ ଜ୍ୱାଳାମୁଖୀରୁ ସୃଷ୍ଟି ହୋଇଥିବା ବେଳେ ଅନ୍ୟ କେତେକ ପ୍ରବାଳ ପ୍ରାଚୀର ଦ୍ୱାରା ଗଠିତ ହୋଇଛି। ନମ୍ବର 10, ପ୍ରଶାନ୍ତ ଓ ଆଟଲାଣ୍ଟିକ ମହାସାଗରର ମିଳନ। ଆଲାସ୍କା ନିକଟରେ ଏମିତି ଏକ ଦୃଶ୍ୟ ଦେଖାଯାଏ ଯେଉଁଠାରେ କି ଏହି ଦୁଇଟି ସମୁଦ୍ର ପରସ୍ପର ସହ ମିଶିଛନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ଏହି ଦୁଇଟି ସମୁଦ୍ର ଜଳର ରଙ୍ଗ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାବେ ଅଲଗା ଦେଖାଯାଏ। ଅନେକ ଏହାକୁ ଟୁ ଓସେନ୍ସ ମିଟ୍ ବଟ୍ ଡୋଣ୍ଟ ମିକ୍ସ ବୋଲି କୁହନ୍ତି। ବାସ୍ତବରେ ସମୁଦ୍ରର ପାଣି ସମୟ ସହିତ ନିଶ୍ଚୟ ମିଶିଯାଏ, କିନ୍ତୁ କେତେକ ସ୍ଥାନରେ ତାପମାତ୍ରା, ଲବଣତା, ଏହାର ଘନତା ଏବଂ ପାଣିରେ ଥିବା ପରିମାଣ ଭିନ୍ନ ଥିବାରୁ ଅଳ୍ପ ସମୟ ପାଇଁ ଏହା ଏକ ସ୍ପଷ୍ଟ ସୀମାରେଖା ଭଳି ଦେଖାଯାଇଥାଏ। ତ ପ୍ରଶାନ୍ତ ମହାସାଗର କେବଳ ପୃଥିବୀର ସବୁଠାରୁ ବଡ଼ ମହାସାଗର ନୁହେଁ, ବରଂ ଏହା ଅସଂଖ୍ୟ ରହସ୍ୟ, ଅଦ୍ଭୁତ ଜୀବ, ବିଶାଳ ଜ୍ୱାଳାମୁଖୀ ଏବଂ ଗଭୀର ସମୁଦ୍ର ଗର୍ତ୍ତ ସହ ପ୍ରାକୃତିକ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟର ଭଣ୍ଡାର ଅଟେ। ବିଜ୍ଞାନୀମାନେ ଆଜି ମଧ୍ୟ ଏହାର ଗଭୀରତାରେ ଲୁଚିଥିବା ଅନେକ ରହସ୍ୟର ଖୋଜ କରୁଛନ୍ତି। ଏହାର ବିଶାଳ ଅଂଶ ଏବେ ମଧ୍ୟ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାବେ ଅନୁସନ୍ଧାନ କରାଯାଇପାରି ନାହିଁ। ତେବେ ଏହି 10ଟି ମୁଖ୍ୟ ତଥ୍ୟ ମଧ୍ୟରୁ ଆପଣଙ୍କୁ ସବୁଠାରୁ ଅଧିକ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ କରିଥିବା ତଥ୍ୟ କେଉଁଟା? କମେଣ୍ଟରେ ନିଶ୍ଚୟ ଜଣାନ୍ତୁ। ଆଜିର ଏହି ଭିଡ଼ିଓଟି ଆପଣଙ୍କୁ ଭଲ ଲାଗିଥିଲେ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଲାଇକ୍ କରନ୍ତୁ, ସେୟାର କରନ୍ତୁ ଏବଂ କମେଣ୍ଟରେ ନିଜ ଫିଡବ୍ୟାକ୍ ନିହାତି ଜଣାନ୍ତୁ। ଦେଶ ଦୁନିଆ ସହ ଜଡ଼ିତ ଏଭଳି ଅନେକ ଇନଫର୍ମେଟିଭ୍ ତଥା ଫ୍ୟାକ୍ଟ ବେସ୍ଡ ଭିଡ଼ିଓ ଯଦି ଆପଣ ଦେଖିବାକୁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ତାହେଲେ ଏବେ ହିଁ ମୋ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦିଅନ୍ତୁ।